खांसी के लिए रामबाण उपाय। कैसी भी खांसी हो बिल्कुल आपको आराम आ जाएगा। एक छोटा सा उपाय जो कैसी भी खांसी को तुरंत ठीक करे। ये बच्चे बड़े बुजुर्ग सभी ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं। बस दिन में 2 बार लें, 2 से 3 दिन में ही आराम आ जाएगा। उपाय है आधा चम्मच पिसी मुलैठी का पाउडर और 1 चम्मच शहद मिक्स करके दिन में 2 बार सुबह शाम खाना खाने के बाद लें, आराम आ जाएगा। धन्यवाद।